दोस्तों सोचिए कि आपने कॉलेज में एडमिशन लिया है, आपका फर्स्ट डे है कॉलेज में। आप कॉलेज एंटर करते हैं और देखते हो कि महिषासुर की, जो कि राक्षस महिषासुर है, उसकी पूजा हो रही है। तो आपको कैसा फील होगा गाइज? आपको लगेगा कि आप कहाँ आ गए हैं। एक फिल्म देखी है मैंने, जहांगीर नेशनल यूनिवर्सिटी, जो कि इसी फ्राइडे को आई है और इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि फिल्म की स्टोरी क्या है। देखिए, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है गाइस कि किस यूनिवर्सिटी से प्रेरित है ये कहानी, आप सबको मालूम है। अगर मैं कहानी पे डायरेक्टली आऊं तो दो जो ग्रुप हैं, लेफ्ट विंग और राइट विंग, इसके बीच की लड़ाई दिखाई गई है। और जो सिद्धार्थ, जो लीड एक्टर हैं, काफ़ी थिएटर किया है उन्होंने, वो उन पे ही ये फिल्म बनाई गई है। जब वो एडमिशन लेते हैं और अंदर में देखते हैं कि अजीब चीज़ें हो रही है गाइज, जैसे कि एक मैंने आपको बताया कि महिषासुर की पूजा हो रही है। अगर मैं दूसरी बताऊं तो अफजल गुरु जो है, उनकी फांसी को रोकने के लिए याचिका दायर की जा रही है। भारत माँ तेरे टुकड़े होंगे जैसे नारे लगाए जा रहे हैं। बीफ पार्टी हो रही है। तो सौरभ ये देखकर जो है वो बहुत ही उसे अजीब फील हो रहा है कि ये हो क्या रहा है, और वो जो है इसे स्ट्रांगली अपोज कर रहा है। और फिल्म में आगे दिखाया गया है कि क्या होता है, क्या सौरभ जो है इसे रोक पाता है या नहीं। और सौरभ जो है वो क्या, एक इलेक्शन भी का भी सीन दिखाया गया है, जहां पर वो सौरभ तो चुनाव हार जाता है पर एक्चुअल में एक सीट जो है उसे मिल जाती है। इसके अलावा मैं बात करूं अदर स्टार कास्ट की गाइस, तो उर्वशी रौतेला है। और सबसे बड़ा जो सरप्राइज लगा मुझे वो था रवि किशन और विजय राज, दोनों एक फ्रेम में आते हैं। मैं आपको एक सीन बताना चाहूंगा मूवी का, जहां पर वहां पर कुछ जेएनयू में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, तो पुलिस अंदर आती है और पुलिस को अंदर आने से रोक दिया जाता है। तो विजय राज बोल रहे हैं कि ये पाकिस्तान तो नहीं है, क्योंकि आप ऐसा सोच भी नहीं सकते कि किस कॉलेज में जो है वो पुलिस भी नहीं आ सकती है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस लेवल की वहां पर सेटिंग है, किस लेवल के लोग हैं वहां पर गाइस। अगर मैं इस फिल्म के कुछ हाइलाइट्स के बारे में बात करूं तो लेफ्ट विंग और राइट विंग, वो जो डायलॉग डिलीवरी है गाइज वो दोनों की, और जो कन्हैया कुमार का रोल प्ले किया है कृष्ण कुमार, उनका जो कैरेक्टर का नाम चेंज कर दिया है गाइज, पर उनकी एक्टिंग आपको बहुत ही लाजवाब लगेगी। उर्वशी रौतेला का भी काम अच्छा है, रवि किशन ऑलवेज गुड। इसके अलावा विजय राज हैं, लीड एक्टर हैं, उन्होंने भी, सिद्धार्थ ने काफी अच्छा रोल प्ले किया है गाइज, जमे ही इस रोल में। तो स्टार कास्ट के हिसाब से अगर मैं बोलूं तो एक्टिंग सभी की ठीक ठाक लगी है। कुछ वीक पॉइंट्स बोलूं तो वो कुछ डांस नंबर डाले गए हैं जिसकी कोई ही जरूरत नहीं थी, उसके बिना भी ये फिल्म अच्छी ही लगती। अगर मैं डायरेक्टर की बात करूं तो इस फिल्म के डायरेक्टर हैं विनय शर्मा। फिल्म की स्टोरी भी उन्होंने लिखी है और वो कैरेक्टर के जो नाम चेंज किए हैं, इसके अलावा जो टेंशन दिखाई दे रही है इस फिल्म में, क्रेडिट गोज टू हिम, अच्छा काम किया है गाइज उन्होंने। तो आप जाकर इस मूवी को देख सकते हैं, कुछ अलग हटके अगर आप देखना पसंद करते हैं। अगर आपको कश्मीर फाइल पसंद आई थी, अगर आपको ताशकंद फाइल जैसी फिल्में पसंद आई थी, तो ये भी आपको पसंद आएगी, आप जाकर देख सकते हैं। तो गाइज आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें गाइज। मेरे टीम से मुझे बहुत गाली मिलती है कि मैं सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलता हूं, तो गाइज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। तब तक के लिए मिलता हूं एक दूसरे वीडियो में। टेक केयर।